अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका शहजाद आलम की एक नई वीडियो के साथ चलिए आपको ले चलते हैं पेरेंट्स पार्क में, जो कि आपको न्यू डिज़ाइन के बहुत कीमती पेरेंट्स देखने को मिलेंगे। आप मेरे पीछे दे सकते हैं, मैं आ चुका हूँ पेरेंट्स पार्क में। मैं अपनी वीडियो के ज़रिए आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये मेरे पीछे न्यू बहुत कीमती पैरेट्स हैं, जो कि मैं अपनी वीडियो के ज़रिए आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।